साइकिल लोड हो गई, अभी जा रही है। बाय बाय जयप्रकाश जी, बाय बाय तो दीजिए। कितना ध्यान से चढ़ाना पड़ता है इसको। Welcome back again guys, and finally we have a track log today and we are back at BIC and we are back riding the White Fang again. So here's all the action, keep watching it. Sorry for that black strip on the front of my windscreen, but we didn't know that the footage would be spoiled a little. I mean, we would not be capturing all of it because of that particular black strip. But anyways, so now we are tailing Monty Singh, who is a very successful racer, very big racer, big name in the racing scene in India. So we're tailing him right now. Let's watch this footage. I have noticed till now, the V4 Panigale is the only bike which hits 300 on every single lap, the backstretch of BAC. Now mind this, this is on every single lap. Now none of the other liter class bikes, they do 300 on every single lap. I mean, some laps they're doing 300, other laps they're doing around 290, 295, 298. But V4 is the only bike who is doing above 300, not only 300,
It's doing above 300 on every damn lap at BIC. I could see these three guys who were heading really fast, so I had this plan of just catching them as soon as possible, and I tried so. So just check what happened then. Guy, as you know, and that's one of the major reasons why Monty could overtake me at above 300, because he was on my slipstream, and I being the fatter guy of both of us, he had more top speed, so he could slingshot past me at over 300 kilometers an hour. Have got Mr. Avikal Gupta, who's kind of a brother to me and also kind of a student, because I've started teaching him recently, on track that is. Just basics of racecraft and some advanced things, and all about tuning and balancing your bike and stuff like that. So now we're going to take a look at how I catch him up, and we're going to follow him for a while. That was a scary ass tank slapper that I had turn 16. I took a nice line, fast line, but then I overdid it a little bit and went towards the wall, and this was really, really scary. And it'll shake beyond control. But anyway, I have got an Olin steering damper, so that's safe.
especially at Majid Khan's chattering now, the front and rear, you'd find that his suspension setting is all wrong. His bike's bouncing continuously when he's braking. So he needs to check that ASAP and rectify that, because it's going to get very dangerous otherwise. This time around, I'm following Ashir Agarwal and Monty Singh again. So these two are very good racers. Like I said again, Monty was a very successful racer and he's a big name in this racing industry. Also, Ashir is a very good suspension tuner and he specializes with the V4. He is a mastermind when it comes to the Panigale V4, tuning the bike up and all. So we'll be following him, I mean both of them, for as long as we can, and hope to catch them up. So let's see what happens.
का ट्रैक डे हो गया ख़त्म, एवरीथिंग्स डन एंड डस्टेड। अभी हम रिटर्न जाएंगे होटल में और जाके आराम से रेस्ट वेस्ट करेंगे। थोड़ा सा थक गया हूँ, तभी बालों बालों में पानी वानी लगा लिया है सबसे। तो एक ना हम नया सीरीज़ शुरू करने वाले हैं, अ फ्यू एपिसोड्स, जहाँ पे मैं एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ को टच करने वाला हूँ, जो सब्जेक्ट है दैट इज़ सस्पेंशन। नाउ यस्टरडे व्हेन आई केम टू दिल्ली, तो आई हैड नो आइडिया कि व्हाट वी वर गोइंग टू डू दिस ट्रैक डे। फिर हमने टायर्स डाले, फिर आई वॉज थिंकिंग अबाउट सस्पेंशन कि कैसे क्या हो सकता है, हाउ कैन माई बाइक बिहेव बेटर। एंड देन वन पर्सन हेल्प मी आउट, आपको लाइक विल मेक अ एपिसोड विद हिम, प्रॉपर थिंग। बट फॉर नाउ आई जस्ट इंट्रोड्यूस यू टू हिम एंड वो आपको थोड़ा एक्सप्लेन करेंगे कि हम 3 सेकेंड हमने कैसे काटा अपने टाइमिंग में से। हेलो भैया। हाय। सो ही इज़ मिस्टर आकाश राजशाका, ही इज़ अ नेशनल एंड इंटरनेशनल रेसर एंड ही इज़ करंटली द फास्टेस्ट इंडियन फॉर 1000cc एट BIC। सो भैया आप काइंडली हमको थोड़ा बताइए कि रेसिंग सीन कैसा चल रहा है इंडिया में एंड व्हाट्स द फ्यूचर। शशांक, रेसिंग सीन इज़ बडिंग इन इंडिया धीरे धीरे। पीपल लाइक यू जो आ रहे हैं और इसको धीरे धीरे आगे बढ़ा रहे हैं, सो फॉर पीपल हु आर कमिंग इन टू दिस सीन वुड हैव अ बेटर प्लेटफॉर्म। जब हमने शुरू किया था तब काफ़ी कम था, बट नाउ थिंग्स हैव चेंज्ड एंड थिंग्स आर चेंजिंग फॉर गुड। सो देखते हैं कैसा होता है। आई थिंक द रेसिंग सीन इज गोना बी बेटर इन द कमिंग डेज। आपने कल मेरी बाइक में कुछ ट्विचेस किए एंड द बाइक रियली परफॉर्म वेरी वेल एंड मेरा 3 सेकेंड डाउन चला गया, तो हमको उससे बहुत फ़ायदा हुआ आपने जो भी ट्विचेस किए। तो आप काइंडली थोड़ा आइडिया दे दीजिए कि व्हाट इज़ सस्पेंशन सेटिंग, उससे क्या फ़ायदे होते हैं और व्हाई पीपल शुड डू इट। सस्पेंशन सेटिंग इज वन ऑफ द मोस्ट मेजर थिंग जो सबको आइडियल सेटअप मिले तो दे कैन परफॉर्म, दे कैन पुश देमसेल्फ। इट इज़ द मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग टू डू ऑन द बाइक। उसके बिना इवन इफ़ यू हैव WSBK souped up बाइक आप परफॉर्म नहीं कर पाओगे। सस्पेंशन इज द मेजर इम्पॉर्टेंट फैक्टर फॉर राइडिंग वेल। कंप्रेशन, रिबाउंड, प्रीलोड, बहुत सारी चीज़ें काम करती है इसमें। आपके बाइक में यू आर बॉटमिंग आउट ऑन द सस्पेंशन, फ्रंट एंड आपका बॉटम आउट हो रहा था, पूरा टच हो रहा था नीचे, यू आर नॉट फीलिंग राइट। सो हमने उसको सेट किया, वी फिगर्ड आउट आपको क्या दिक्कत आ रही है, वी प्लेड अराउंड विद द ऑयल लेवल, द कंप्रेशन। तो फॉर्चुनेटली आपको वो राइडर कंफर्ट मिला एंड यू कुड परफॉर्म वेल। तो आई एम ग्लैड वी कुड डू दैट एंड लेट्स सी, और ज़रूरत होगी तो हम करते रहेंगे आगे। तो थैंक यू सो मच भैया कि आपने इतना ज़्यादा मदद किया हमारा और सबका ही करते हो। डुकाटी, वी आर अ फैमिली टुगेदर, एवरी राइडर इज़ वेरी क्लोज टू वन अनदर एंड ही इज़ हेल्पिंग एवरी वन आउट टू ट्यून ऑल आर सस्पेंशंस। और हम इसके ऊपर ना एक प्रॉपर एपिसोड बनाएंगे स्टेप बाई स्टेप। विल गो टू हिज वर्कशॉप एंड ही टीच अस ऑल द बेसिक्स, जिसमें टायर वेयर कैसे होता है, उसके अकॉर्डिंगली सस्पेंशन कैसे ट्यून होता है, स्ट्रीट का, ट्रैक का, ट्रैक के भी डिफरेंट ट्यूनिंग्स सब भैया आपको सिखाने वाले हैं। लेकिन दिस विल कम इन द नेक्स्ट एपिसोड, सो कीप वॉचिंग ऑल आर एपिसोड्स। थैंक यू गाइज, बाय बाय एंड सी यू इन द नेक्स्ट एपिसोड। बाय।